नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत वंदन अभिनंदन है। एनटीए यूजीसी नेट हिंदी साहित्य के इकाई 5 में हम कविता विधा को लेकर उपस्थित होते हैं। आज हम जिस कविता को पढ़ने वाले हैं उसका नाम है असाध्य वीणा। जी हाँ मित्रों, आज हम आगे की कविता असाध्य वीणा को पढ़ेंगे। इनकी 3 कविताओं को हम पहले पढ़ चुके हैं और इनकी अंतिम कविता कितनी नवम कितनी बार को हम आगे पढ़ेंगे, जो कि सिलेबस में दी हुई हैं। आज पढ़ते हैं असाध्य वीणा। आ गए प्रेमवद केस कंबली गुफा गे, राजा ने आसन दिया, कहा कृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप, भरोसा है अब मुझको, शाद आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गड़दौड़े, लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रखकर उसको हट गए। सभी को उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लग टिक गईं। प्रियवध के चेहरे पर यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहाँ तपस्या करते हैं ब्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है ब्रज कीर्ति ने मंत्र पूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे, अपने कंधों पर बादल सोते थे। उसकी करी शुंडों सी डाले हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाते आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी ग्रंथ प्रवण शीतलता से फड़ टीका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, बीड़ा पूरी हुई साथ साधना साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्पचूर, कोई ज्ञानी गुड़ी आज तक इसे ना साध सका। अब यह असाध्य बीड़ा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास। कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। बीड़ा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वरसिद्ध गोद मिलेगा। तात प्रेमवध लो यह सम्मुख रही तुम्हारे, वज्र कीर्ति की वीणा यह मैं, यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र परयुत्सुक जनमात्र प्रतीक्षमाण। केस कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया बीड़ा उस पर रख, पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम, स्पर्श छुवन से छुए तार, धीरे बोला राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विहल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रेमवद,
सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया। धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी। अरे प्रेमवद, क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रेमवद साध रहा था। वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीट तरु को। कौन प्रेमवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही? भूल गया था केशकम्बली राजसभा को। कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीट तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फड़ पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रेमवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित्य रूप संवारा, कितनी बरसातें कितने खाद्योतों ने आरती उतारी, दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगलगान सुनाए, सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकली, डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय, ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं, देखूं, ध्याऊं। अनिमेष स्तब्ध संयुक्त निर्वाक, कहाँ साहस पाऊं, छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बात कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रखने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच दिए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात, संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं, गुनूं, विस्मय से भर आंकूं, तेरे अनुभव का एक एक अंत स्वर, तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय, गातो तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांति पाएं। गातू यह वीणा रखी है, तेरा अंग अपंग किंतु अंगी तू अछत, आत्म भरित रसविद तू गा, मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा, स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ, मुझे स्मरण है, बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की फटफट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के, द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कुहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडरियों की अनमनी बांसुरी, कटफोड़ों का ठेका, फुलसुंघनी की आतुर फुरकन,
ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर श्रृंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल, लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रींकार, काद लंबी टिटब की पंख युक्त सायक सी हंस बला का चीड़ वनों में गंध अंध उन्मद पतंग की जहां तहां टकराहट, जलप्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संतृप्त की शाय शाय। हाँ, मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ, घरघराहट चढ़ती बहियां की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप, झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज, अनुगूंज सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है, हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओर ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नाना विधि आतुर तृप्त पुकारे, गर्जन, घुरघुर, चीख, भूख, हुक्का, चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर, अचंचल धीर थाप भैंसों के भारी खुरकी। मुझे स्मरण है, उझक शिक्षित से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाती है, मौमाखियां असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्रालस ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निशंक सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है, और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूँ मैं, पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुख से शोक वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है, पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं, पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं, मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु, ओ वन, ओ स्वर संभार, नादमय संस्कृत, ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छाले, ओ शरण, मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले, आ मुझे भुला, तू उतर वीण के तारों में, अपने से गा, अपने को गा,
अपने खग कुल को मुखरित कर अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध अपनी छाया तप वृष्टि पवन पल्लवन कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंदयुक्त अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तूगा तूगा तू सन्निधि पा तू खो तू आ तू हो तूगा तूगा। राजा जागे। समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। बिलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा बीड़ा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय वरमाल लिए गाती थी मंगल गीत। दुंदुभी दूर कहीं बजती थी, राज मुकुट सहसा हल्का हो गया था मानो हो फूल शिरीष का। ईर्षा महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने टुकड़े से झर गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध कह गई, तुम्हारे ये मणि माणक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकड़ी सब अंधकार के कण हैं। ये आलोक एक है प्यार अनन्य, उसी की विधुलता घेरती रहती है रस भार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिप कर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी। उस एक प्यार को साधेगी। सब ने भी अलग अलग संगीत सुना इसको। वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का श्वसन। इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल गाहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि और पांचवे को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौंधे की रूंधी चाप सातवें के लिए और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुल छुल, इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संझा गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरुनाद। इसको जीवन की पहली अंगड़ाई पर उसको महावृंज विकराल काल। सब डूबे तिरे झिपे जागे हो रहे वंशवद स्तब्ध। इयत्ता सबकी अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय। बीड़ा फिर मूक हो गई। साधु साधु। राजा सिंहासन से उतरे। रानी ने
अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी धन्य, हे स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार बीड़ा को धीरे से नीचे रख ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा माँ हट जाए। दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। बीड़ा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, ना बीड़ा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य वह महामौन अभिजात अनाप्त अद्रवित अप्रमेय जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रेमवद केश कमली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यो वाणी भी मौन हुई। मित्रों, इसी के साथ यह कविता असाध्य बीड़ा समाप्त होती है और अगले वीडियो के साथ हम पुनः उपस्थित होंगे किसी अन्य कविता को लेकर। तब तक सभी मित्रों को बहुत बहुत नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।